साउंड ऑफ ए में अब आपका दूसरा स्टेप है साउंड ऑफ एन। साउंड ऑफ एन को इस प्रकार से पढ़ेंगे, बी ए एन बैन, एफ ए एन फैन, टी ए एन टैन, आर ए एन रैन, सी ए एन कैन, एम ए एन मैन, वी ए एन वैन, पी ए एन पैन। मतलब इन वर्डों को बोलते समय आपके मुंह से साउंड जो है ए न एन का निकलना चाहिए। ये आपका हो गया साउंड ऑफ एन। साउंड ऑफ ए का ही दूसरा उच्चारण है। इसी प्रकार से अब आपके सामने तीसरा उच्चारण। साउंड ऑफ ए में अब आपका तीसरा साउंड है ए बी एब। अब की बार आप इसको जब पढ़ेंगे तब आपके मुंह से साउंड निकलेगी ए ब एब। जैसे एल ए बी लैब, डी ए बी डैब, जे ए बी जैब, एफ ए बी हैब, एन ए बी नैब, टी ए बी टैब, सी ए बी कैब, पी ए बी पैब। इस प्रकार से आपने साउंड ऑफ ए में साउंड ऑफ एप पढ़ा। इसी प्रकार से अब आपको चौथा स्टेप पढ़ाते हैं। ये तीसरा स्टेप हो गया। साउंड ऑफ ए में अब आपका चौथा स्टेप आगे बढ़ता है साउंड ऑफ एड, अर्थात ए ड एड। अब की बार आप इसको जब बोलेंगे तो आपके मुंह साउंड निकलेगा एड का। छोटे छोटे बच्चों को या बड़ी क्लास के बच्चों को, छोटी क्लास के बच्चों को जब आप उसको बुलवाएंगे तो उसको साउंड के द्वारा बुलवाइए। जैसे बी ए डी बैड, एल ए डी लैड, एफ ए डी हेड, डी ए डी डैड, डब्ल्यू ए डी वैट, एस ए डी सैड, पी ए डी पैड, एम ए डी मैट, एच ए डी हेड। इस प्रकार से आपने साउंड ऑफ ए में चौथा स्टेप सीखा। उसके बाद आपका अगला स्टेप, पांचवा स्टेप। साउंड ऑफ ए में अब आपका अगला पड़ाव पड़ता है, इसलिए विद्यार्थियों, बच्चों सभी ध्यान से देखना। साउंड ऑफ एप, एप, सी ए पी कैप, टी ए पी टैप, जेड ए पी जैप, जी ए पी जैप, एल ए पी लैप, वाई ए पी यैप, पी ए पी पैप, एस ए पी सैप, एन ए पी नैप, एम ए पी मैप, आर ए पी रैप। इस प्रकार से हमने अगला साउंड जब आगे बढ़ाया तो क्या साउंड निकल रही है? एप। हमारे साउंड से एप की साउंड निकलती है। इसके बाद आपका अगला स्टेप, अगला पड़ाव आपका छठा पड़ाव। साउंड ऑफ ए में आपका छठा पड़ाव आगे हम बढ़ते हैं साउंड ऑफ एम। इसको पढ़ते हैं साउंड ऑफ एम। डी ए एम डैम है, जे ए एम जैम, एम ए एम मैम, वाई ए एम यैम और एच ए एम हैम। इसी प्रकार से हम साउंड आगे बढ़ाते जाते हैं। अब हम अगला पड़ाव पार करते हैं, आगे बढ़ते हैं। साउंड ऑफ ए में सातवां पड़ाव आपका है साउंड ऑफ आर। इसको पढ़ते हैं साउंड ऑफ आर। पढ़ते समय साउंड हमारे मुंह से निकलेगी आर की। जे ए आर जार, एफ ए आर फार, टी ए आर टार, टी ए आर टार, बी ए आर बार, सी ए आर कार, पी ए आर पार, एन ए आर नार। अगला साउंड आपका साउंड ऑफ ए में नेक्स्ट स्टेप आपका है आठवां स्टेप, जिसको पढ़ते हैं साउंड ऑफ ए। एल ए वाई ले, जी ए वाई जय, जे ए वाई जय, बी ए वाई बे, एच ए वाई है, पी ए वाई पे, एम ए वाई
मैं, WAY वै, DAY डे। इस प्रकार से साउंड पढ़ते पढ़ते आपने अगला साउंड पढ़ा ए का। इसके बाद एक अगला स्टेप आपका है साउंड ऑफ ए में, नौवां स्टेप है आपका साउंड ऑफ ए जी, एग। इसको पढ़ते हैं एग, BAG बैग, LAG लेग, RAG रैग, HAG हैग, SAG सैग, TAG टैग। इस प्रकार से हमने पढ़ा कि साउंड ऑफ ए का अगला स्टेप था आपका एग, और इसके बाद आपका अंतिम साउंड जो है साउंड ऑफ ए में आपका अंतिम चरण जो है वो है 10वां चरण साउंड ऑफ ऑल, ALL इसका साउंड आप निकालेंगे ऑल, BALL बॉल, FALL फॉल, TALL टॉल, HALL हॉल, WALL वॉल, CALL कॉल, MALL मॉल। इस प्रकार से आपने साउंड ऑफ ए अर्थात अ का उच्चारण में आपने 10 प्रकार के स्टेप पढ़े कि किस प्रकार से साउंड ऑफ ए को पढ़ा जाता है, बोला जाता है। इसके बाद में आपको कुछ गृह कार्य देता हूं करने के लिए। आप चलते चलते आपको थोड़ा सा गृह कार्य भी दिया जाए ताकि मालूम पड़े कि आपको कुछ समझ में आया या नहीं आया। साउंड ऑफ ए के आपने 10 स्टेप पढ़े, किस प्रकार से साउंड ऑफ ए को बोला जाता है, उसका उच्चारण किस प्रकार से निकाला जाता है। अब ये कुछ करने के लिए गृह कार्य, मैच द राइमिंग वर्ड्स। इसमें आपको उच्चारण के हिसाब से, वर्डों के हिसाब से जो साउंड निकलता है उसको मैचिंग करनी है। जैसे HAT हैट, TAB टैब, MAT मैट, VAN वैन, WALL wall, CAP कैप, BAY बै, PAT पैट, MAN मैन, CAT कैट, FAB फैब, GAY गे, MALL मॉल, GAP गैप। एक आपके लिए करके दिखाया गया है किस प्रकार से HAT हैट, CAT कैट, इसका उच्चारण और इसका उच्चारण सेम है तो इसकी मैचिंग इससे कर दी आपने। इसी प्रकार से आप इसकी कोशिश कीजिएगा, इनको आपस में मैच करिएगा। आशा करते हैं कि ये वीडियोस आपको पसंद आई होगी, आप लोगों के लिए ये फायदेमंद होगी। इसके बाद हम अगली कक्षा में आपसे मिलेंगे, साउंड ऑफ ई का साउंड उसमें पढ़ाया जाएगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम और भी इससे अच्छी अच्छी वीडियो बना बना के आपके सामने प्रस्तुत करें, आप लोगों का मार्गदर्शन करें। नमस्कार।